एसएससी सीएचएसएल 2021 का टीयर 2 का आपका रिजल्ट आ चुका है। तो जिन बच्चों का टीयर 2 में सिलेक्शन हुआ है उन सभी को आप टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। एलडीसी के पोस्ट के लिए 35,000 बच्चों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया है और डीईओ की पोस्ट के लिए जो कैग के लिए बुलाया जाता है उसमें 3,543 स्टूडेंट्स को बुलाया गया है और अदर देन कैग इन डीईओ 1511 बच्चों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया है। तो अपने रिजल्ट चेक करने के लिए ssc.nic.in की वेबसाइट पर जाइएगा, अपना रोल नंबर चेक करिएगा। साथ ही साथ इसी तरीके की अपडेट इंफॉर्मेशन जानने के लिए आप अपने परिवार रिजल्ट गुरु 2.0 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।